हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे आप सब? उम्मीद है मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। और मैं भी ठीक हूँ। मैं नहा ली हूँ, पूजा भी हो चुकी है। अभी बज रहे हैं 8 सुबह के। मैं उड़ गई थी आज 6 बजे, क्योंकि एक तो रात में लाइट चली गई थी तो ज़्यादा अच्छे से नींद भी नहीं आई, क्योंकि लाइट गई हुई थी, गर्मी लग रही थी। और फिर मैं सोई भी नहीं, ढंग से नींद नहीं आई। रिंकू भी नहा लिया है, मेरे को कहीं पर जाना है ज़रूरी काम से, तो मैं फटाफट से 8:15 तक निकलाऊंगी, क्योंकि 8 बज चुके हैं। फटाफट थोड़ी चाय पीती हूँ और फटाफट से निकलूंगी, क्योंकि देर हो जाएगी। रोटी मैंने यश के लिए बना दी है, बाकी यश दही वगैरह लेके खा लेगा। अभी मैं और रिंकू जा रहे हैं दोनों, और यश यहीं पर रहेगा। और मैं जल्दी आ जाऊँगी, 10, 11 या 12 बजे तक लौट आऊँगी। तो भाई जब हम लोग हैं ऑटो में, सवारी वाले ऑटो में 20-20 रुपये, और अंकल गए बुलाने के लिए बाहर सवारी, पता नहीं कब तक आती है। ये रहे इस ऑटो वाले की सीट पे लोग ऐसे बैठे हैं जैसे कि इन्हीं का ऑटो है, लेकिन ये ड्राइवर नहीं है। ड्राइवर है ये तीनों तो पैसेंजर है, लेकिन ऐसे बैठे हैं जैसे ऑटो इन्हीं का है। 2000 years later. तो मम्मी आई थी अपने दोस्त के यहाँ। है मम्मी? क्या बनाता फिर देखती बोलती तो बताना नहीं था, देख लेते, बना देता खाली। अच्छा ऐसे ही पूरा गांव जैसा लग रहा है। अभी बस रहा है ना धीरे धीरे। बस अब हम जा रहे हैं घर की तरफ। तो ट्रैफिक कितना हो रहा है मम्मी, है ट्रैफिक कितना लग रहा है नहीं, और धूप इतनी कड़क हो रही है बेअंत। आज तो बेअंत ट्रैफिक हो रहा है, भर ट्रैफिक कितना हो रहा है, भर भर के। आज पता नहीं क्या सब घूमने निकले आज आजकल नहीं है। अभी तो अंदर तो जाम हो रहा था। यहाँ से मिलता। हाँ, और धूप भी कितने भयंकर हो गया। तो गाइस हम लोग घर आ चुके हैं, और काफी ज्यादा थक गए बेअंत। मतलब पता नहीं सारी गर्मी लग रहा है, आज ही लग रही है। और इतनी धूप कड़क, वो भी एकदम कड़क, चाय से ज्यादा कड़क धूप हो रही है। आप तो एकदम राइमिंग बोल गए भैया जी। इतना ट्रैफिक लग रहा है। तो हम घर आ चुके हैं, हालत डाउन है, गर्मी लग रही है काफी ज्यादा। चलो पानी मंगाया सामने, ठंडा पियेंगे। फिर क्या बनाओगी? पागल। क्या बनता है? गाइस मैं आ चुकी हूँ। जाते तो धूप हो जाती है और आते तो छाई जाती है, ऐसा माहौल है। रोटी बना के गई थी यश के लिए, इसने दही से रोटी खा ली है। और मैं देखती हूँ गरम करा है तूने? या तो चावल छोकूंगी या फिर मलाई और बनाऊंगी। अभी आटा गूंदा रखा है। फिलहाल बात करूँ तो बता नहीं, तो तुम बोलते रहो। रोटी बना लूँ, भूख लग रही है। कुछ खाते हैं, पेट पूजा करते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या करेंगे। फिलहाल थोड़े कपड़े रखे उठूंगी आके, क्योंकि थक गई हूँ ज्यादा। पहले विश्राम करूंगी, उसके बाद कुछ करूंगी। मैं चावल, नमकीन चावल पी ले। और कुछ नहीं, रोटी बनाऊंगी। दही से हम लोग रोटी खा लेंगे। यश के लिए दूध गरम कर दिया था। चलो बनाओ। धूप अब देखो मम्मी, कैसा खतरनाक सा कैसा मौसम हो गया, हल्का सा देखना, धूप है ही नहीं। छाया छाया हो गई, जब हम बाहर थे तब धूप। शाम हो चुकी है, शाम के बज रहे हैं 5:30, और बना जा रहा चाय। और सो गया। ओए चाय पीनी है? हम बनाते आ रहा हूँ, चाय बनाते चलो। और मैं मट्ठी लिया। कौन है? मोटर चलाऊं? चाची आ गई, इस बारे मैंने बंद कर दिया। ये कर रहा है पूजा, और शाम हो चुका है आज 6:36। मैं भी सो के उठाऊं जस्ट। वहाँ बज रहे थे भजन। रात के बज रहे हैं, कितने बज रहे हैं? 7:30। और मैं जा रही हूँ बनाने तोरी। मैंने 10 की तोरी मंगाई थी अपने लिए। सिर्फ रोटी रखी हुई है, एक को खाने को तो खा लेगा, वरना मैं वही बनाऊंगी सिर्फ। अब तो छौंका लगाने जा रही। तोरी का दिखाऊंगी क्या, थोड़ी सी तोरी है तो क्या दिखाएंगे। तो चलो मैं बना लूँ, फिर खाना वाना। फिर मैं कपड़े धोए नहीं, सोची धोंगी, लेकिन धोए नहीं है। मैं करूँगी बाद में, पहले बना लूँ, भूख लग रही बहुत तेज। तो मंदिर से मैं आ गया प्रसाद चढ़ा के, क्योंकि आज मंगल था ना। तो छत पे चलते हैं, चांद की हाल दिखाता हूँ क्या हो रहा है। ये And I know you know all the things that made us. My
just for you, don't go. And I know you know all the things that were good. तो चलो जितना पानी का काफी है। फोकस नहीं करता यार ये, पता नहीं क्या है। कर ले भाई, करते करते पे नहीं कर रहा। बदतमीज। तो गाइस फिर से बिल्ली चढ़ गई पेड़ पे। कहाँ है? अरे फ्लैग जला के दिख रही है। कौन है ये? शान है क्या? जंप मारी। चढ़ जाएंगे फिर चिल्लाएंगे बस। ये जी कहाँ कूदने जा रही है? वो देख देख, हमको देख रही है सू। वो आंखें कोई सो। इसको आवाज मार। वो दो दिख दो क्या तरह दो है? एक इधर वाले की देख, इधर वाले की देख। ये बगीरा है अपनी काली एकदम। एक ये भाई यार, फोकस अनफोकस मत हो। दूसरी कहाँ है? कहाँ जा रही है ये? वो देख अपने गले कुत्ते का बॉयफ्रेंड। हाँ बिल्ली को तो देखो। ओ भाई साहब, इसको देख कितनी खतरनाक लग रही है। खेलती हुई चढ़ जाती है कि नशे में चढ़ जाती है? आवाज आ रही है इनकी। इसको आता है इसको चढ़ना। ये देख किसकी आंखें देख भाई साहब। उस वाले की देखिए उसको गिरा। ओए दिख गया क्या? तब बोला अरे भाई लड़ते रहेंगे ऊपर। दूसरी ये रही, लड़ाई मत करो। एक ये रही, एक ये रही। आंखें देख कितनी खतरनाक दिख रही है। इनकी नहीं रहा था इसको। ये उतरेंगी कैसे? इतनी ऊपर तक चढ़ी क्यों है? मुझे समझ नहीं आ रहा। दूसरी मंजिल पे चढ़ी है पेड़ पे। सोएगी क्या इस पे? कितनी खतरनाक दिख रही है इसकी आंखें। भाई पूरा काली और पीला है इसकी। देख लड़ाई हो गई। कहाँ है?